जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने परिवार प्रिपरेशन विद हिमांशु सिंह में। तो सीआरपीएफ की जो वैकेंसी निकली हुई है एचसीएम और आईएएस एएसआई स्टेनो की, उसमें स्किल टेस्ट फेज 2 में जो स्किल टेस्ट होने वाला है इस बार बहुत जल्दी स्किल टेस्ट ले रहे हैं। तो उसके लिए आपको अभी से अवेयर होना पड़ेगा। स्किल टेस्ट में क्या क्या आ रहा है, देखिए हमारा काम है आपको जगाना। आप अगर सोए हुए हैं तो हमारा फ़र्ज़ है कि हम आपको जगाएं, ठीक है। तो जब जब आप सोएंगे हम आपको जगाने आते रहेंगे, उसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। आप मोटिवेट रहिए, 2023 को लाइफ का सबसे सुनहरा ईयर बना दीजिए अपना, क्योंकि शुरू से ही आपको फरवरी से ही लेके और अक्टूबर नवंबर तक आपको खुशखबरी ही खुशखबरी मिलती रहेंगी अगर आप मेहनत करते हैं तो, ठीक है। एचसीएम में क्या है, एचसीएम में टाइपिंग होगी। टाइपिंग हिंदी में भी होगी, इंग्लिश में भी होगी, दोनों लैंग्वेज में टाइपिंग होगी, ठीक है। हिंदी में कितनी होगी, 30 वर्ड पर मिनट, 30 वर्ड पर मिनट एचसीएम की टाइपिंग है। और इंग्लिश की है, हिंदी की 30 वर्ड पर मिनट, इंग्लिश की है 35 वर्ड पर मिनट, ठीक है। अगर किसी ने अभी तक टाइपिंग नहीं की है कभी भी, तो वो इंग्लिश ही डाले। स्किल टेस्ट की लैंग्वेज पूछते हैं तो आप इंग्लिश ही चूज़ करें, इंग्लिश की ही टाइपिंग करें, ठीक है। इसमें आपको क्या होगा, 5% आपको छूट मिल जाएगी, ठीक है। 5% छूट मिल जाएगी, मतलब 95% एक्यूरेसी चाहिए, ठीक है। 95% एक्यूरेसी चाहिए। 5% अगर आप गलत कर देते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। स्टेनो की और इंग्लिश की दोनों की है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में है स्टेनो, और दोनों में ही 80 वर्ड पर मिनट, दोनों में ही 80 वर्ड पर मिनट की स्पीड चाहिए स्टेनो की। और टाइपिंग के लिए इसमें 65 मिनट्स मिलेंगे और इसमें 50 मिनट्स मिलेंगे। 50 to 55 मिनट्स मिलते हैं इंग्लिश की टाइपिंग करने के लिए। जब आप स्टेनो को लिख लेते तो उसे हिंदी और इंग्लिश दोनों में टाइप करना होता है। तो हिंदी के टाइप करने के लिए तो मिलेंगे आपको 65 मिनट्स, और इंग्लिश की टाइप करने के लिए मिलेंगे 50 to 55 मिनट्स, ठीक है। इसमें भी आपकी 95% एक्यूरेसी चाहिए, 5% आपकी गलतियां माफ़ हैं इसमें, ठीक है। टाइपिंग की बात करें, अगर एचसीएम की बात करते हैं, स्टेनो अगर कोई पहले से पढ़ता आ रहा है तो वो स्टेनो की तैयारी करे। अगर किसी ने स्टेनो अभी तक नहीं पढ़ी है तो वो सिर्फ टाइपिंग की तैयारी करे, एचसीएम की ही तैयारी करे, क्योंकि पोस्ट तो घटती बढ़ती रहती है, बाद में आपका प्रमोशन हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन बड़ी पोस्ट लेने के चक्कर में कहीं आप धोखा ना खा जाए, खाली हाथ ना रह जाए, ठीक है। अगर आप टाइपिंग को ही अपना मान के चलते कि हाँ हमें तो एचसीएम ही बनना है, तो 30 और 35 स्पीड ना माने अपनी। स्पीड आपकी कम से कम 50 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए इंग्लिश में, तब जाके आप टेस्ट क्वालिफाई करेंगे। 35 तो वहाँ पे निकालनी होती है। 35 अगर किसी की स्पीड 35 है तो वहाँ पे नहीं निकल पाती, वहाँ पे 28 25 ऐसी स्पीड रह जाती है। तो 35 स्पीड निकालने के लिए आपको 50 प्लस ही स्पीड होनी चाहिए, 50 वर्ड पर मिनट प्लस ही, ठीक है। आपको कितनी होनी चाहिए, 50 वर्ड पर 50 WPM प्लस, इतनी अगर आपकी स्पीड आ रही है स्किल टेस्ट तक तो आप कर जाएंगे क्वालिफाइंग। स्किल टेस्ट आपका मे बी मार्च लास्ट एंड अप्रैल मिड, मार्च लास्ट अप्रैल मिड में आपका स्किल टेस्ट ले लिया जाएगा, क्योंकि प्रोसेस बहुत जल्दी करने चाह रहे हैं ये, ठीक है। स्टेनो में अगर कोई पहले से स्टेनो पढ़ता आ रहा है तो उसके लिए बेनिफिट है 80 वर्ड पर मिनट। लेकिन अगर अभी तक किसी ने भी सीआरपीएफ का स्टेनो का एग्ज़ाम नहीं दिया है, मैंने स्टेनो का एग्ज़ाम दे रखा है 2 टाइम, लेकिन मुझे स्टेनो नहीं आती थी, तब मुझे पता ही नहीं था। फर्स्ट टाइम में तो मुझे पता ही नहीं था कि स्टेनो क्या होती है, ठीक है। सेकेंड टाइम में हमने इतना ध्यान नहीं दिया, तो स्टेनो का एग्ज़ाम दे रखा है, तो उसमें वो 80 की स्पीड इसमें लिखी है, लेकिन 100 प्लस जिसकी स्पीड आ रही है ना, वही क्वालिफाइंग कर पाएगा इसको, ठीक है। क्योंकि वहाँ पे
इतना पैनिक रहता है कैंडिडेट कि मतलब बस हो जाए किसी तरीके से। टाइपिंग की कोई दिक्कत नहीं है, टाइपिंग का पूरा टाइम मिलता है, बस स्टेनो आप ठीक से लिखिए, आपकी समझ में आ जाए कि कहाँ क्या वर्ड लिखा है। 5% की आपको छूट मिलेगी। 5% के बाद अगर आप एक वर्ड गलत कर देते हैं तो आपकी 10 गलतियाँ काट दी जाएंगी। एक वर्ड पे आपके 10 वर्ड कट जाएंगे, ठीक है। तो फिर तो पॉसिबल नहीं होता कि कोई पास हो जाए। तो टाइपिंग की अभी से तैयारी करनी शुरू कर दें, आज से ही कीबोर्ड उठा लें, कीबोर्ड को तोड़ दो बिल्कुल। 2-2, 3-3 घंटे टाइपिंग को दे दो, 5-5, 6-6 घंटे रिटर्न को दे दो, आपका बेड़ा पार है, ठीक है। क्योंकि काफ़ी सारी अब CRPF तो आई है और SSB पहले से आई हुई है, BSF चल ही रही है, CISF पहले से आई हुई है और ITBP भी पहले से आई हुई है। तो इतनी सारी हैं, सब में टाइपिंग और रिटन ही तो है। सब में SSB और ITBP में थोड़ा सा फिजिकल है, लेकिन सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट रिटन और आपकी टाइपिंग टेस्ट ही है। इस बात को आप गांठ बांध लीजिए। ये हम अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहे हैं। इन एग्ज़ाम को हमने 3 से 4 बार दे रखा है, ठीक है। स्किल टेस्ट से लेके या आपको रिटन से लेके किसी भी फेज़ में आपको कुछ भी डाउट हो ना, आप कमेंट में पूछ सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, आपका कुछ नहीं जा रहा इतना काम करने में, ना कोई आपका पैसा खर्च हो रहा है, हमारी थोड़ी हेल्प हो जाएगी, ठीक है। चलिए फिर लेते हैं आपसे विदाई, और विदाईगी में हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए आप, ठीक है। चलो ठीक है, और कुछ बचा नहीं है इसमें स्किल टेस्ट में। हाँ, एक बात रह गई है, फ़ॉन्ट, हिंदी का फ़ॉन्ट। हिंदी का फ़ॉन्ट है मंगल रेमिंटन गेल। मंगल रेमिंटन गेल हिंदी का फ़ॉन्ट है। इसमें इंग्लिश के फ़ॉन्ट की कोई ज़रूरत नहीं है, किसी भी फ़ॉन्ट पे करा लें, वो सब की सेम होती है। हिंदी के फ़ॉन्ट बदल जाते हैं, ठीक है। फ़ॉन्ट में कृति में अलग कीज़ हैं, मंगल में अलग कीज़ हैं, तो रेमिंटन गेल चलेगा, मंगल का रेमिंटन गेल, ठीक है। चलिए ठीक है, आप विदाई लेते हैं आपसे इसी बात पे। थैंक यू।